फिर दोस्तों एक प्रश्न आपके सामने देखिए, चील, पक्षी, मगरमच्छ के बीच सही व्यवहारिक क्या होगा। देखिए दोस्तों, चील को बन जानते हैं कि एक पक्षी होता है। पक्षी अपने आप में पक्षी है जो उड़ते हैं, और मगरमच्छ एक पानी में रहने वाला जीव है। यानी इनके अर्थ समझना बहुत ज़रूरी है। तो पक्षी, यदि अपन ये डायग्राम पक्षी का ले लेते हैं, चील का ले लेते हैं, तो ये किसके अंतर्गत आता है, पक्षी के अंतर्गत आता है, ठीक है। और मगरमच्छ इसमें अलग हो जाता है। तो इस तरह का डायग्राम आपके लिए बिल्कुल राइट होगा। ये आपका चील हो गया, और सभी चील क्या होती है, पक्षी होती है। और जो पक्षी है, चील पक्षी के अंदर आता है और मगरमच्छ इसमें अलग हो जाता है। तो इस तरह डायग्राम इसमें राइट हो जाता है। जब आप समझ गए तो बंदूक, गोली, हथियार, इनके बीच क्या संबंध होगा और कैसा डायग्राम बनेगा, आप मुझे कमेंट कीजिए।